हाँ, अस्सलाम वालेकुम सपन भाई। वालेकुम सलाम भाई। क्या लाए थे सपन भाई आज ये? ये तोतापुरी बकरी भाई। तोतापुरी फीमेल है ना? हाँ, कितने दांत पे सपन भाई ये? भाई 8 दांत पर है। 8 दांत पर है ना? क्वालिटी बकरी, पंच अच्छे है बकरी को, दूध भी अच्छे है बकरी को। गाभा ने खा लिया सपन भाई? भाई गावा ने 2 से 2.5 महीने की। गाभा ने 2.5 महीने की? हाँ भाई, पन खाली बोल के देंगे आपको। खाली बोल के देना है ना? हाँ भाई। क्या मांग रहे सपन भाई इसका? भाई इसका 12,000 रुपये हो रहे हैं, तो थोड़ा उसमें भी मान सम्मान। थोड़ा मान सम्मान हो जाएगा ना? ठीक है सपन भाई। हाँ, थोड़ा चला के बता दो सपन भाई। अच्छा, ले ले।